हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का स्वागत है हमारे डीएसपी ब्लॉग में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए एक ऐसा नुस्खा जो कि कैसी भी खांसी हो, जुकाम हो, नजला हो, कफ जम गया हो, तो इसमें ये बहुत ही लाभदायक औषधि है। ये एक घरेलू नुस्खा है, बहुत ही सालों से आजमाया हुआ है। तो इसको आप एक बार इस्तेमाल करेंगे तो डेफिनेटली आपको फायदा मिलेगा, क्योंकि आपको पता है कि पहले जमाने में डॉक्टर नहीं हुआ करते थे, तो फिर कैसे लोगों का ट्रीटमेंट होता था। सर्दी जुकाम बुखार तो उस समय भी हुआ करते थे। तो उस समय ये सोचो कि उस समय लोगों का इलाज कैसे होता था। तो हमारे इन्हीं नुस्खों से उस समय इलाज होता था, क्योंकि डॉक्टर उतने अवेलेबल होते नहीं थे। तो ये बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा है। ये कफ को बाहर निकाल देता है, बलगम कैसा भी जमा हो बलगम भी बाहर निकल आता है। तो एक बार आप इसका इस्तेमाल कीजिए। आइए हम आपको बताते हैं कि इसमें किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, इसको कैसे बनाया जाता है, कैसे इस्तेमाल करना है। तो आइए हम आपको डिटेल में बताते हैं। हेलो, ये हम अपने ही किचन से कुछ ऐसी चीज़ें लेके आए हैं जिसका अगर आप यूज करते हैं तो आपको काफ़ी हद तक राहत मिलती है, और खांसी जुकाम और बुखार ये सब से आपको छुटकारा मिल जाएगी। तो आइए हम आपको बताते हैं वन बाय वन करके कि ये चीज़ें क्या हैं और इनका कैसे इस्तेमाल करना है। ये देखिए, ये है अदरक का जूस। इसको हमने अदरक को क्रश करके उसका जूस निकाल लिया है। तो ये जैसे कि आपको पता है कि अदरक एक एंटीबायोटिक का भी काम करता है, और ये कफ जुकाम नजला खांसी में बहुत ही लाभकारी औषधि है। और इसमें हमने अदरक के जूस का इस्तेमाल किया है। ये है काली मिर्च। तो और हम इसमें काली मिर्च का भी इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि काली मिर्च जो कि हमारे गले को साफ रखती है, और गले में जो भी खराश होती है, कोई इन्फेक्शन हो जाए तो उसमें बहुत ही लाभकारी होती है। और ये कफ को निकालने में भी हमारी मदद करती है। कफ जैसे कफ जमा हो फेफड़े में या कहीं गले में मतलब जमा हो, तो उसको निकालने में बहुत ही कारगर रोल प्ले करती है। ये है हल्दी। जैसा कि आपको पता है कि ये पेन किलर के रूप में भी होती है। जैसे खांसी होती है, जब मतलब जुकाम होता है तो हमें दर्द भी होता है, तो ये हमें दर्द से तो राहत देती ही देती है, और साथ में ये बलगम जो होता है, बलगम को भी निकालने में मदद करती है। तो हम इसमें हल्दी का भी इस्तेमाल करेंगे। ये है लौंग। जैसा कि आपको पता है कि लौंग में बहुत ही गुणकारी औषधि है। ये गले की प्रॉब्लम को, खराश को ये बहुत फायदा करती है। तो इसमें हम लौंग का भी इस्तेमाल करेंगे। ये है सेंधा नमक। इसमें हम सेंधा नमक का भी इस्तेमाल करते हैं, और ये सेंधा नमक गले के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो इसमें सेंधा नमक का भी इस्तेमाल किया गया है। ये है मधु, जिसे शहद भी कहते हैं, हनी भी कहते हैं अंग्रेजी में इसको। तो हमने इसमें शहद का भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि शहद जैसा कि आपको पता है कि बहुत ही गुणकारी औषधि है। ये विभिन्न प्रकार के मतलब रोगों में ये लाभदायक होता है। इसका शहद से वेट लॉस भी होता है। जैसा कि आपको पता है कि वो इसका अगर नियमित रूप से सेवन करें तो वजन भी कम होता है। लेकिन आज हम जो इस्तेमाल करने वाले हैं, ये एक मतलब सर्दी जुकाम और बुखार के लिए एक पेस्ट है। तो पेस्ट में हम शहद का इस्तेमाल करेंगे। तो आइए हम आपको बताते हैं कि इसको बनाते कैसे हैं। तो ये लौंग और काली मिर्च है, हम इसको पहले तवे पे भून लेते हैं। तो आइए हम आपको शुरू करते हैं, पहले भून लेते हैं इसको। तो ये देखिए, तवा गरम हो गया हमारा। तो इसको हम इस तवे पे डाल देते हैं, और हल्का सा हम इसको भून लेते हैं अच्छी तरह से। तवा गरम हो गया करके आराम से इसको पहले भून लेते हैं। ये देखिए, हमने इसको भून लिया है। अब हम इसको बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, हमने इसको लौंग और काली मिर्च को हमने रोस्ट करके बारीक पीस लिया है। आइए अब बताते हैं कि इसको कैसे अब बनाते हैं। अब हम इसमें हल्दी मिलाएंगे,
फिर इसमें हम मिलाएंगे ये नमक, और इसको हम स्पून से पहले मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें हम डालेंगे अदरक का रस। ये देखिए जो हमने अदरक का रस लिया था इसमें हम मिलाएंगे, और इसको अदरक के रस को भी इसमें मिक्स करेंगे अच्छे से। ये बिल्कुल देखो पेस्ट सा बन गया है। तो जब ये मिल जाएगा तो अब हम इसमें मिलाएंगे शहद। कि हमने देखो शहद मिला दिया इसमें। अब हम इस शहद को इसमें ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि शहद इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इस पेस्ट को आप मतलब जिस तरह से, अगर बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है तो इस पेस्ट को आप समय समय पर थोड़ा थोड़ा या तो चाटते रहिए, उंगलियों से लगा लगा के चाटते रहिए, या तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, चम्मच से उठाया और रख लिया मुंह में और इसको चाटते रहिए। तो इससे क्या होगा दोस्तों, ये जो आपको कफ की प्रॉब्लम होगी या इस तरह की जो भी प्रॉब्लम होगी, ये बिल्कुल उन चीज़ों को दूर कर देगा। और ये बिल्कुल आजमाया हुआ नुस्खा है, और आप इसको एक बार ट्राई कीजिए। कैसी भी खांसी हो, कैसा भी कफ जम गया हो, ये कफ को बिल्कुल बाहर निकाल देता है। तो एक बार इसको आप ट्राई कीजिए, और ट्राई करने के बाद अपने फीडबैक को, आपको कैसा लगा, आपको इससे आराम मिला कि नहीं मिला, हमारे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ताकि हम आपके कमेंट से हमको हौसला मिलता है। तो प्लीज़ अगर आपको ये नुस्खा अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और तब तक के लिए नमस्कार। मिलते हैं एक अगले वीडियो।